लेफ्ट साइड लूज। মা আপনার স্লিপ ডিস্ক যে হয়েছে সেটা কতদিন ধরে আপনি ভুগছেন? 4-5 বছর ধরে। তখন কোথায় ব্যথাটা ছিল? আগে ছিল অ্যাঙ্কলেটে, ব্যথা কোমরে হলো। 1 বছর ধরে। 1 বছর ধরে কোমর থেকে তখন নামছে। আচ্ছা, আমাকে কি করে আপনারা চিনলেন? আমার হাজবেন্ডের বন্ধুর থ্রুতে। আচ্ছা, আপনারা থাকেন কোথায়? আমি বালুরঘাটে থাকি। বালুরঘাটে। এটা কি কোনো ঘটনা ছিল, পড়ে যাওয়া, ধাক্কা লাগা, কিছু এরকম? এটা হঠাৎই হয়েছিল। আজকে মা কত নম্বর দিন ট্রিটমেন্টে? 3 নম্বর। 3 নম্বর। আজকে কি অসুবিধা হয়েছে? আজকে হালকা একটা টান আছে। টান আছে। কতক্ষণ আপনার জার্নি ছিল আজকে? প্রায় 1.5 ঘন্টা। प्राय 1.5 घंटा বসে এসছেন। अगर आपका सायाटिका हो या स्लिप डिस्क, कमर दर्द हो, रेडिएशन है या नहीं है, फिर भी आप 20 से 25 मिनट से ज़्यादा एक एक बार में बैठ नहीं पाएंगे, फिर सायाटिका दिखाई देगा। उसी हिसाब से उनका हल्का सा एक खिंचाव आ रहा है, तो वो ही हम ट्रीट करेंगे। যেখানে আপনার স্লিপ ডিস্ক হয়েছে সেটা এইখানের এমআরআই, এটা হচ্ছে আপনার স্পাইন মানে শির দ্বারা এই জায়গা, দুটো জায়গাতে হালকা হালকা বাল্জ আছে, ডিস্ক বাল্জ। এইটা এই নার্ভগুলো যেগুলো আছে সেগুলোকে চাপ দিচ্ছে, যার ফলে আপনার ডান পায়ের দিক দিয়ে নামছে। তো আমরা সেই জিনিসটা চিকিৎসা করব আজকে, দেখি কতটা কিরকম ভালো হচ্ছে। ভালো স্টার্ট। লাস্ট লেফট সাইড, লেফট সাইড ডান, রাইট অন লেফট, लूज, बस ओके, लूज लूज लूज, ये स्लाइडर टेक्निक आप घर पे भी कर सकते हैं और करना उचित भी है। अगर रेडिएशन है, जिस पैर से जा रहा है उसी पैर से आप धीरे धीरे ये एंगल में कीजिए। एटलीस्ट 1.5 से 2 मिनट अगर करेंगे दिन में 6 से 8 बार, तो आप देखेंगे कि नर्व का जो साइटिक नर्व जो था वो एकदम कस के एकदम बांधा हुआ रहता है। सो प्लीज डू इट अगर आपको साइटिका है। अप डाउन, बस 3 2 and 1. This is a test for piriformis muscle, and in this test it is showing that the piriformis muscle is extremely weak. तो हम लोग उनको कस्टमाइज एक्सरसाइज प्रोग्राम दे देंगे, वो कर भी रहे हैं और थोड़ा सा मॉडिफाई कर देंगे, ताकि जब घर चले जाएंगे नॉर्थ बंगाल में वो करते रहेंगे, और बाकी 1-1.5 महीना के बाद या 2 महीने के बाद एक बार आके दिखा देंगे कैसा है। बट वी हैव टू सी इफ शी इज एबल टू एक्टिवेट ग्लूटियस मैक्सिमस। ग्लूटियस मैक्सिमस यानी जो बल्क मसल होता है हमारा बाटॉक में, दिस मसल इज टर्म्ड एज ग्लूटियस मैक्सिमस। ड्यूरिंग योर वॉकिंग पैटर्न ग्लूटियस मैक्सिमस अगर काम नहीं कर रहा है तो यहाँ से दर्द आना शुरू कर देगा, नंबर 1। नंबर 2, अगर ग्लूटियस मैक्सिमस मसल वीक है, देन ड्यूरिंग सिटिंग धीरे धीरे आपका नर्व, साइटिक नर्व एकदम दब जाएगा, और वो जब घिसेगा, फ्रिक्शन होगा बैठने के टाइम, तो एक हल्का सा दर्द जो अभी आज उनका हल्का सा प्रॉब्लम है वो दिखाई देगा। सो यू ऑलवेज हैव टू स्ट्रेंथन द ग्लूटियस मैक्सिमस। लेट्स सी, ऊपर করে রাখুন। fairly good during the 2 sessions that we have done, उनका बहुत अच्छा से स्ट्रेंथ आ गया। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, और भी थोड़ा बहुत बाकी है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। she does not have endurance, you can see that she is shaking, तो इसका मतलब स्ट्रेंथ तो आया है, एंड्योरेंस नहीं आया अभी तक। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। তো আগে আমরা দেখে দিই, একবার মাটিতে ঝুঁকে উঠে দাঁড়াবেন, ঠিক আছে? একদম কোনো অসুবিধা হচ্ছে না, কোনো কিছু টান টান কিছু নেই। তো আপনি ধরুন 10-এ 10 ব্যথা নিয়ে এসেছিলেন তখন, এখন কত মনে হচ্ছে? কিছু নেই, जीरो पूरा। एक चीज आप गौर कीजिएगा, जिनका स्लिप डिस्क या सायाटिका है वो आगे झुकना उनके लिए मना है, नॉट एट ऑल पॉसिबल। बट हम टेस्टिंग के तौर पे उनको बोले थे एक बार झुकने के लिए, सो दैट वी नो दैट देयर इज नो पुल ऑफ द सायाटिक नर्व। सो थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग। डू लव, सब्सक्राइब, शेयर, एंड एज मच एज पॉसिबल कमेंट अस, सो दैट वी नो ये आपका प्रॉब्लम है और जल्दी से हमारे पास आप आ सकते हैं। एज वी ऑलवेज नो, स्टे फिट, stay healthy।